एक आदमी सिग्नल टावर की एंटेना को पकड़ता है। अगले ही पल बर्फीला तूफान उस आदमी को पूरी तरह ढक लेता है। 2.5 साल की जद्दोजहद के बाद वो आदमी आखिरकार बर्फ से बाहर निकल आता है। अचानक कुछ बर्फीली गाड़ियां वहां आ जाती हैं और उसे पकड़ लेती हैं। असल में कुछ दिन पहले तक ये आदमी एक एक्सट्रीम स्पोर्ट्स का शौकीन था। उस दिन कदियांग ने एक लग्जरी कार चुरा ली और तेज रफ्तार से भागने लगा। वो पीछा कर रहे फ्रो बॉलर की परवाह किए बिना सीधे एक पुल पर पहुंच जाता है। उसके साथ ही पहले ही पुल पर रैंप तैयार कर चुके थे। कदियांग ने कार को सीधे नीचे की तरफ दौड़ा दी। गाड़ी टुकड़े टुकड़े हो गई, लेकिन उसने पैराशूट खोलकर जान बचा ली। इतना खतरनाक काम उसने सिर्फ वीडियो बनाने के लिए किया था। चैलेंज जीतकर जब वो जश्न मना रहा था, तभी फ्रो बॉलर अंदर आ घुसा और उसे पकड़ लिया। असल में ये सब सिर्फ एक टेस्ट था।